हेलो फ्रेंड नमस्कार मुझे आपको मंटिकोप सिरप विषय कह मंटिकोप सिरप कौन व्यवहार कराए मंटिकोप सिरप व्यवहार कराए एलर्जी व्यवहार कराए जमीक थंडा होता है नाकू पानी होता है कि आखिर पानी होता है तंटी इचिंग हवा तंटी गत गत लगे कुंडे हवा तंटी से व्यवहार कराए साधारणतः खास हेल्ले भी मंटिकोप सिरप व्यवहार कराए श्वास जन पेला रोग छोट पिला भी से व्यवहार कराए सिरप व्यवहार कराए यार मलिक्यूल देखते से मल्टीलोकास्ट लिपोसाइट्रिन डाइहाइड्रोक्लोराइड सस्पेंशन ये मल्टीलोकास्ट रोज 4mg लिपोसाइट्रिन 2.5 mg आपको साधारण सर्टकट बहुत जल्दी बतई दूसरी डोज छोट पिला बयस अनुपात दि जाए जब भी देवे सिरपटी डाक्तर परामर्श कर दिंतु दिन को थे खाली पेटे देवे 5 ml देपारे 2.5 ml देपारे 3.5 ml भी देपारे पिलार बयस को 5 वर्ष होते 5 ml देवे 3 वर्ष होते 3 ml देवे वर्ष पिला 2.5 ml देवे।